तो दोस्तों ये जो डिस्कवर देख पा रहे हो 135 है, काफी पुराना ओल्ड मॉडल है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसमें क्या दिक्कत है, तो इसके अंदर में बैटरी भी बिल्कुल नहीं है और जो इसका किक है काफी हार्ड हो रखा है। ठीक है, काफी हार्ड है मतलब, ठीक है, जैसे कंप्रेसर बहुत अच्छा है, बहुत हार्ड है इसका किक। और कभी कभी क्या होता है, इसका जो किक है एकदम डाउन हो जाता है, जैसे कि इसका जो कंप्रेसर है बिल्कुल ही है नहीं। ठीक है, तो इसमें स्टार्टिंग का भी दिक्कत था, तो हमने क्या किया फ्रेंड्स, इसका जो कार्बोरेटर है, कार्बोरेटर हमने बढ़िया से वॉश किया था। बढ़िया से वॉश करने के बाद फिर हमने स्टार्ट किया, तो स्टार्ट बढ़िया से हो रहा है। अब जो किक का समस्या था, जैसे कि किक काफी हार्ड हो जाना, वो अभी सही है मतलब। तो एक बार टैबिट को एडजस्ट कर देंगे, फिर देखेंगे क्या है। और दोस्तों स्टार्ट करके सुनाता हूँ, इंजन का एक साउंड आ रहा है। ठीक है, तो किस साइज से साउंड आ रहा है वो हम बताने वाले हैं इस वीडियो में। ठीक है, तो पहले क्या करते हैं, बैटरी तो है नहीं, तो ऐसे स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। इंजन से एक आवाज आ रहा है बंद होने के बाद, और मैं दिखा दूं सेल्फ इसका प्रॉपर काम कर रहा है या नहीं, वो भी दिखा दूं। चलिए शुरू करते हैं। और दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लग रहा होगा तो एक लाइक भी दे देना। ठीक है, चलिए स्टार्ट कर देते हैं इस गाड़ी को। देखते हैं स्टार्ट होता है नहीं। पेट्रोल हमने डाल के रखा है यहाँ पर, तो स्टार्ट तो हो गया फ्रेंड्स बढ़िया से। हॉट स्मोक वगैरह कुछ भी नहीं है, पर जो इसका किक है काफी हार्ड है। और मैं क्या करता हूँ, एक बार रहने देते हैं ऐसे आइडियल कंडीशन में। तो जब बंद होगा, ये देखो एक आवाज आ रहा है ना यहाँ से, फिर देखते हैं स्टार्ट करके किस तरह से आवाज आ रहा है। फिर बंद कर देते हैं, बंद करने के बाद दोबारा स्टार्ट करते हैं। फिर देखिए जैसे जब हम किक लगा रहे हैं तो एक आवाज आ रहा है। स्टार्ट तो हो गया, किक मारने में थोड़ा सा हार्ड है। और देखते हैं बंद करके फिर आवाज आता है कि ऐसा सुन पा रहे थे फ्रेंड्स। जैसे कि इस साइड से आवाज आ रहा है, मैग्नेट का शायद आवाज होगा, जो सेल्फ रूलट होता है ना, सेल्फ रूलट किट, उस साइड से शायद आवाज है। तो चलिए क्या करते हैं, फिर हम क्या करते हैं, तो इस साइड से आवाज आ रहा होगा। तो स्टार्ट हो रहा था बट जब बंद हो रहा है तभी आवाज आ रहा है, काफी बढ़िया देख पा रहे हो। ये रोलट का आवाज है, ठीक है, सेल्फ रोलट जो होता है। चलिए एक बार क्या करते हैं फ्रेंड्स, बैटरी नया लगाएंगे। बैटरी नया लगाने के बाद देखते हैं सेल्फ इसका रनिंग है या नहीं, और आवाज कितना आ रहा है वो एक बार चेक कर लेंगे। चलिए नया बैटरी लगा देते हैं। तो दोस्तों क्या किया हमने, जो बैटरी है नया बिल्कुल बैटरी लगाया हमने। ये है पावर जोन, ठीक है, अमेरॉन का जो प्रोडक्ट होता है, ये अमेरॉन कंपनी का प्रोडक्ट है, मतलब पावर जोन उन्होंने निकाला है। जैसे कि मैं दिखा दूं फ्रेंड्स, ये जो डब्बा है, ये जो डब्बे में काला सा जो लिखा हुआ, ये भी अमेरॉन में लिखा होता है। ठीक है, अमेरॉन जो होता है उसका ही प्रोडक्ट है, पावर जोन उन्होंने निकाला है। चलिए क्या करते हैं फ्रेंड्स, मतलब इसका सेल्फ लगाते हैं, एक बार देखते हैं चाबी ऑन करके। किक वगैरह हॉर्न वगैरह कुछ नहीं बज रहा है। चलिए क्या करते हैं, सेल्फ लगा करके देखते हैं इसका जो स्टार्ट होता है या नहीं। चलिए सेल्फ लगाइए एक बार। तो मतलब सेल्फ तो ले रहा है फ्रेंड्स, मतलब जो मैग्नेट है, मैग्नेट इंजन को नहीं घुमा पा रहा है। ठीक है, मैग्नेट नहीं घूम रहा है मतलब। चलिए और एक बार देखते हैं सेल्फ लगा के। तो किक से स्टार्ट करते हैं, फिर देखते हैं क्या होता है। ये आवाज आ रहा है, चलिए किक से स्टार्ट करते हैं। किक भी काफी टाइट है फ्रेंड्स, तो इंजन का काम है, नहीं करेंगे अभी, तो हेल्प का एडजस्ट करेंगे बढ़िया से। स्टार्ट हो गया, देख पा रहे इस साइड से आवाज आ रहा है काफी। चलिए क्या करते हैं, इस साइड को खोल लेते हैं, मैग्नेट साइड को खोल के फिर देखते हैं क्या दिक्कत है इस साइड में। नया बैटरी तो लगाना था, वैसे भी सेल्फ को इसका रनिंग करना है। चलिए देखते हैं उसके बाद खोल के क्या हुआ है। तो दोस्तों इसका जो मैग्नेट का जितना भी बोल्ट था सारा खोल लिया। और दोस्तों इसमें क्या है, इंजन ऑयल ड्रेन करना नहीं पड़ेगा। ठीक है, इंजन ऑयल को निकलना नहीं पड़ेगा, क्योंकि जितना भी ओल्ड मॉडल का होता है, डिस्कवर या तो पल्सर, ठीक है, उसमें इस साइड में इंजन ऑयल नहीं आता है, बिल्कुल ड्राई होता है। ठीक है, तो ये ओल्ड मॉडल है। चलिए खोल लेते, बिल्कुल आराम से आ जाएगा। और इस साइड बिल्कुल भी इंजन ऑयल नहीं होता है। तो फाइनली खोल गया हमारा ये मैग्नेट कवर। तो चलिए क्या करते हैं, अब मैग्नेट को भी बाहर निकलते हैं आराम से। फिर दांती वगैरह क्या खराब है देखते हैं। अभी सेल्फ लगा के एक बार देख लेते हैं इसमें क्या होता है। देखते हैं सेल्फ लगा के क्लच दांती खराब हो गया होगा शायद फ्रेंड्स। इसका एक दांती होता है, ठीक है, इसका ये घुमाने के लिए एक दांती होता है, वो खराब हो गया शायद। और खोलते हैं, खोल के फिर देखते हैं। तो दोस्तों क्या किया हमने, जो मैग्नेट है, मैग्नेट को खोल लिया है। जो इसका रोलर किट होता है वो खराब है काफी ज्यादा। और ये देख पा रहे हो जो प्लास्टिक होता है ना इसके अंदर में, ये टूटा हुआ है, काफी स्प्रिंग भी खराब है। ठीक है, ये सब जो प्लास्टिक देख पा रहे हो जो बैठता है इसमें, ये ठीक है, ये काफी खराब हो रखा है। और दोस्तों
सेल्फ एक बार मैं घुमा के दिखाता हूँ, सेल्फ इसका घूम रहा है या नहीं। सेल्फ इसका काम नहीं कर रहा है बढ़िया से, देख पा रहे हो फ्रेंड्स। मतलब सेल्फ का मोटर जो होता है वो घूम रहा है, पर ये जो पेनियम है ये काम नहीं कर रहा है। तो हमको सेल्फ मोटर को खोलना पड़ेगा, उसके बाद देखना पड़ेगा दांत ही खराब हुआ है क्या खराब हुआ है, और ये तो चेंज करना ही होगा। पहले और खोलते हैं मोटर को, देखते हैं क्या खराबी है इसके अंदर में। तो दोस्तों जब मैंने मोटर को खोला, मोटर खोलने के बाद देख पा रहा हूँ जो मोटर है इसका बिल्कुल खराब हो गया। देख पा रहे हो फ्रेंड्स, ये इसका सेल्फ का मोटर है, बिल्कुल घिस गया यहाँ से, बिल्कुल बीच में से। वैसे सेल्फ इसका अंदर से खराब नहीं है, सेल्फ रनिंग है, पर क्या है फ्रेंड्स, ये जो सेल्फ होता है ना आर्मीचर का, ये बिल्कुल खराब हो गया। तो हमको क्या करना पड़ेगा, मोटर कंप्लीट चेंज करना पड़ेगा। तो मैंने कस्टमर से भी बात किया, तो अभी नहीं करना चाहता, तो काफी खर्चा हो जाएगा। मोटर का रेट उतना भी नहीं है, ठीक है। तो अगर करना चाहता तो हो जाता, पर दोस्तों ये जो है ये मैग्नेट को घुमाता है, ठीक है। ये भी थोड़ा बहुत खराब हो गया, ठीक है। मैं बड़े से दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इसका जो दांत ही है, दांत इसका थोड़ा बहुत घिस गया इस साइड से, देख पा रहे हो। तो इस वजह से क्या है फ्रेंड्स, जब मैं मोटर को चेंज करूंगा तो इसको भी चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। तो नहीं तो क्या होगा, फिर दोबारा इसके जैसे फिर घिस जाएगा, क्योंकि ये थोड़ा बहुत घिस गया है, ठीक है। तो इसके लिए चेंज करना पड़ेगा। ये थोड़ा सा शायद मिलना मुश्किल है, तो उस वजह में हमको अभी नहीं करना है, तो टाइम लेके काम करना है। तो हम क्या करेंगे, कस्टमर से बात किया है तो ऐसे हम फिट कर देंगे, और ये भी लगाएंगे। पर क्या नहीं लगाएंगे, ये वाला जो हिस्सा इसको नहीं लगाएंगे, क्योंकि क्या था, सेल्फ का जो रोलर है ना वो बिल्कुल खराब है, और जो आवाज आ रहा था किक मारने पे, या तो जब स्टार्ट बंद हो रहा था उस वजह से जब आवाज आ रहा था, तो इसी वजह से आवाज आ रहा था, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको निकाल देंगे। यहाँ से एलंकी होता है, एलंकी को 8 नंबर का होता है, ये एलंकी दे रखा है, पर एलंकी नहीं होता इसमें। क्या करेंगे, हम इसको खोल देंगे और ऐसे ही फिट कर देंगे, हम कस्टमर को डिलीवर कर देंगे। भाई ये बाद में करेगा, अगर जब भी कराएगा तो मेरे पास हम क्या करेंगे, आपके साथ वीडियो शेयर करेंगे। तो चलिए क्या करते हैं, अभी फिलहाल ऐसे फिट कर देते हैं। तो दोस्तों देख लिया होगा क्या खराबी था और किस वजह से आवाज आ रहा था। मैं एक बार दिखा देता हूँ सेल्फ रनिंग है या नहीं। चलिए क्या करते हैं, एक बार सेल्फ लगा के देखते हैं। चाबी को ऑन कर लेते हैं पहले। देख पा रहे फ्रेंड्स, सेल्फ हमारा घूम रहा है, ठीक है। तो दोस्तों हमने क्या किया, जो मैग्नेट को बता सारा कुछ लगा दिया, ये सब हमने खोल के रखा है, ठीक है। ये होता है सेल्फ मतलब वन क्लच का किट, ठीक है। ये सब खोल के रखा है हमने, और ये जिग रही है, इसकी वजह से काफी आवाज आ रहा था, और ये बूश होता है इसके अंदर में लगता है, ये सब हमने खोल के रखा है। और ये सब क्या करेंगे, हम कस्टमर को दे देंगे, तो ये संभाल के रखेगा, क्योंकि ये बाद में काम आएगा काफी। तो ये सब हमने खोल के रखा है, और कोई आवाज वगैरह नहीं आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये बूश खोल के रखने से कोई मतलब परेशानी नहीं होगा, ठीक है। तो ये सब सेल्फ का काम करता है। चलिए क्या करते हैं, हम मतलब फिट कर देंगे और कस्टमर को डिलीवर कर देंगे, ये बाद में करेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक दे देना, और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नया टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। और दोस्तों जान गए होंगे तो किस वजह से आवाज आ रहा था।